तो जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे पीएनजी ब्रदर यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पर हम करते हैं दोस्तों अनबॉक्सिंग ऑफ टॉयस और स्टेशनरी आइटम्स का। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए पॉपिक का भंडार, जहाँ दोस्तों हमारे पास अलग अलग टाइप के पॉपिक है और उनके किचन जो बाजार में दोस्तों भी धूम मचा रहे हैं। क्या मचा रहे? धूम धूम। जी हाँ दोस्तों, ये बाज़ार में बहुत ही ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है। कौन सी दोस्तों? बहुत ही ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स है दोस्तों, बच्चों के बीच ये बहुत ही फेमस है। मुझे काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि जल्दी से मुझे पॉपिक पे वीडियो चाहिए। तो दोस्तों बना लिया मैंने। दोस्तों देख सकते हो दोस्तों, ढेर सारे प्रोडक्ट्स पॉपिक के हमारे पास आ चुके हैं। दोस्तों इसको बोला जाता है पॉपिक, और दूसरी भाषा में उंगली करने का खिलौना। जी हाँ दोस्तों, जिसको उंगली करने की बहुत ज़्यादा मज़ा आती है दोस्तों, ये गेम खेल के वो अपना जो स्ट्रेस है वो रिलीफ कर सकता है, क्योंकि ये एक स्पिनर की तरह यूज़ करता है। जो स्पिनर घुमाते रहते थे उसमें ऐसा बोला जाता था कि याद शक्ति इंक्रीज होती है। तो उसके खेलने के बाद दोस्तों बहुत सारे लोग गजनी बन चुके हैं। तो अभी ये मार्केट में ये नया आइटम आया दोस्तों पॉपिक, जिससे लोग उंगलियाँ करते दोस्तों उंगलियाँ करते हैं बैठे घर पे, ठीक है, जैसे चुगलियाँ करते हैं। अभी लोग घर पे बैठे उंगलियाँ करेंगे ये पॉपिक के सहारे। तो अभी दोस्तों मैं दिखा देता हूँ आपके पास, सॉरी, मेरे पास कौन से टाइप के प्रोडक्ट्स है दोस्तों। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आपको अगर हंसी आई हो तो, और वीडियो को लाइक तो कर दीजिए। ओके, अभी वो जो बेल आइकन है उसको भी हिट कर दीजिए, ताकि अभी हम रेगुलर वीडियो बनाने वाले हैं, तो कोई भी नया टॉपिक या प्रोडक्ट आएगा तो आपको पहले नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो दोस्तों अभी देर ना करते हुए आपको पॉपिक दिखा देता हूँ। तो पहले हमारे पास ये खुला हुआ नहीं है, ये इसकी हम अभी दोस्तों 100 रुपये है, मार्केट से 100 रुपये में लाया हूँ। देख सकते हो दोस्तों, ये हेक्सागोनल टाइप का है, और देख सकते हो इसका जो कलर कॉम्बिनेशन वो बहुत ही, मतलब सारे कलर एकदम प्रॉपर सिलेक्ट करके उन्होंने लगाए हुए हैं, जिससे बहुत अट्रैक्टिव दिख रहा है। साइड से भी आप देख सकते हो पूरा रबर का बना हुआ होता है, फ्रंट से। और बाद में हमारे पास है अभी ये स्क्वायर टाइप में पॉपिक। अगर कभी आपको टाइम मिले तो ऐसे उंगलियाँ करते रहो दोस्तों, क्योंकि उंगलियाँ करने से जो स्ट्रेस है आपका वो कम होगा, इसका ऐसा मानना है दोस्तों। उंगलियां करने से ये जो बच्चों का स्ट्रेस है वो कम हो जाता है, पर जो उनका जो पेरेंट्स का स्ट्रेस है वो बढ़ जाता है। ये इतने महंगे आते हैं बच्चे, वो उंगलियां करते हैं स्ट्रेस रिलीफ, पेरेंट्स खरीद के देते हैं स्ट्रेस इंक्रीज। सही है। और अभी है ये हार्ट शेप का पॉपिक, देख सकते हो दोस्तों। और हमारे पास काफ़ी किचन से पॉपिक के, जो मैं आपको एक एक करके दिखाने वाला हूँ। ये बहुत ही प्यारा, सॉरी ये नहीं, ये बहुत ही प्यारा किचन देख सकते हो दोस्तों, ये किचन की साइज़। तो दोस्तों ये घूम ना जाए, कहीं खो ना जाए, इसकी वजह से हमको इधर चाबी लगानी पड़ेगी किचन में ताकि ये कहीं घूम ना हो जाए दोस्तों। इतना बड़ा किचन कौन लगाता है भाई। और इसकी जो पॉपिक की साइज़ है वो काफ़ी बड़ी है दोस्तों, काफ़ी बाकी के मुकाबले। और अगला हमारा ये है यूनिकॉर्न वाला पॉपिक। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, ये सारे बहुत स्मूथ है। और ये भी यूनिकॉर्न, देख सकते हो दोस्तों। ये किचन काफ़ी अच्छा है दोस्तों, प्रोडक्ट दोस्तों बहुत ही अच्छी है, भले हम मजाक में ले रहे हैं। ये उल्लू, यह दोस्तों उल्लू के शेप का ये पॉपिक है, क्योंकि ये लोग उल्लू बन रहे हैं अभी। बाकी ये अभी आपको दिखा रहा हूँ तो ये स्माइली फेस का पॉपिक, देख सकते हो दोस्तों। ये क्रिसमस ट्री वाला, और ये हमारी फिश टाइप का पॉपिक। तो देख सकते हो दोस्तों, हमने बहुत सारे जो पॉपिक थे आपके सामने रख दिए। आप भी इससे खेलिए, जो आपका स्ट्रेस है वो कम कीजिए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, 5-6 लोग बैठिए, इसमें उंगलियां कीजिए,
ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।